الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وصلي وسلم على عبد الله ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، يعني نكتفي في هذا الباب على يعني ما وقفنا، ونتجاوز بإذن الله عز وجل، ونسأله ربنا عز وجل توفيقه وتسديده لنا، فننتقل إن شاء الله إلى باب إلى كتاب الهبات. تسمعون يا مشايخ؟ ننتقل إلى ننتقل إلى شيخ صفحة نمبر मेरे पास सफा नंबर है 795 हदीस नंबर 2375 2375 किताब अल हिबात। मैं मसल तुम तो यह है किताब अल हिबात, जिसके अंदर पहला बाब है बाब रजुली यनहल वलदहु, आदमी अपने बच्चे को हदिया देता है, हदिया अता करता है, गिफ्ट करता है, हिबा देता है, क्या ऐसा जायज है। नुअमान इब्न बशीर रजी अल्लाह तआला अन्हु की रवायत है, तआला अन्हु की रवायत है, कहते हैं कि उनके बाप यानी बशीर रजी अल्लाह तआला अन्हु उनको लेकर के उठाए भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और फरमाया اشهد على اني قد نحلت النعمان من مالي كذا وكذا. اے نبی حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اس بات پر گواہ رہے کہ میں نے اپنے بیٹے نعمان کو اپنے مال میں سے فلا فلا چیز یا فلا چیز دے دی ہے، ہدیے کے طور پر دے دیا ہے، عطا کر دیا ہے. تو نبی حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا فکل بنی کا نحلت مثل الذی نحلت النعمان، کیا تم نے اپنے سارے ہی بچوں کو ایسی ہدیہ دیا جیسے نعمان کو ہدیہ دیا اسی کے بقدر؟ چونکہ میراث سے قبل، خیر ترجمہ کر لیجئے پھر آتے ہیں، اصل میں کچھ چیزیں بھول جاتی ہیں. تو کیا تم نے نعمان کی طرح سے دوسرے بچوں کو بھی ہدیہ دی؟ اور یہاں بنی کا مطلب صرف بیٹے ہی ضروری نہیں ہے، لائک ان کے صرف بیٹے ہی رہے ہو، ورنہ اگر ان کے پاس بیٹوں کے علاوہ بیٹیاں بھی تھیں تو یقینی طور پر مراد سب کو لینا پڑے گا، اور اگر صرف بیٹے تھے تو بہرحال بات تھا، اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کیا ان کے پاس ایسی بات ہے، ورنہ تعبیری چیزیں ہیں، کہیں کہ ایسا ہوتا ہے، یعنی مقصود قصے میں مغز بتانا ہے، الفاظ پر بہت زیادہ یہ ہے کہیں معنی روایت یا اس طرح کی چیزوں کے اثر میں چیزیں ہو جاتی ہیں. قال لا، تو انہوں نے فرمایا نہیں، ایسا نہیں ہو، صرف نعمان ہی تو دیتا. قال فاشهد على هذا غيري، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اس کا گواہ کسی اور کو بناؤ، یہ نہیں. اور اسی بارے میں بعض مختلف روایتیں، اگلی روایت بھی انشاءاللہ ہم اسی کی وضاحت کے لیے پڑھ لیں گے. قال الیس یسرک ان یکون لک فی البر سوا، کیا تمہیں اس بات میں خوشی نہیں کہ تمہارے سارے کے سارے بچے تمہارے ساتھ برابر برابری کے ساتھ اچھائی کے ساتھ اچھی طریقے سے حسن سلوک کریں، یعنی تمہارے ساتھ حسن سلوک کرنے میں سارے شریک رہیں، برابر رہیں، کیا ایسا تم نہیں چاہتے؟ بھئی ایک کے ساتھ ظلم کریں گے تو اس کا اثر تو پڑے گا نا اس پر، یہ الگ بات ہے اس کے اوپر واجب ہے کہ آپ کے ساتھ غلطی نہ کریں، چاہے بھلے ہی آپ اس کے ساتھ غلطی کریں. ایسے ہی جیسے آپ پر واجب ہے ایک باپ کے طور پر کہ اگر بیٹا آپ کے ساتھ غلط کرتا ہے تو آپ اس کے ساتھ غلط نہ کریں، یا کم سے کم ایسی چیزوں میں غلط نہ کریں جو آپ کی ذمہ داری ہے، چونکہ یہاں پر آپ سے سوال ہوگا اور آپ پکڑ لیجئے. قال ابا، تم نے کہا کیوں نہیں، بالکل چاہتا ہوں کہ سارے لوگ میرے ساتھ اچھا سلوک کریں. قال فلا اذن، تو پھر ایسا مت کرو. میرے آپ یہاں پر جہاں رک رہے تھے، قال فكل بنيك نحلت مثل الذي نحلت النعمان، کیا تم نے یہ دیا
ये हदीस की बात बनवा कर रही है, ये हदीस का इलाफ है कि अगर आदमी अपनी औलाद में से किसी को हदिया देता है तो जरूरी है कि इंसाफ करते हुए वैसा ही हदिया किसी को दे, वैसा ही, लेकिन ये वैसा ही हमेशा जरूरी नहीं। हदिये में शायद जरूरी है। देखते हैं कैसे हम इस बात को समझेंगे। एक बड़ा बच्चा है, बाहर के मदरसे में दाखिला लेकर पढ़ता है, उसे मसलन 3 कपड़ों की जरूरत है ताकि वो एक को धो ले, एक सूखे, एक भीग जाए, तो एक कम से कम पहना भी। मिसाल है ये, आज की दुनिया में तो मिसाल की जरूरत ही नहीं रह गई है, लेकिन बहरहाल फिर भी मिसाल हम वही देंगे जो दीन की। और एक 3 साल का बच्चा अपने घर पे, क्या जरूरी है बाप पर या माँ बाप पर कि 3 जोड़े उसके तो 3 ही जोड़े नहीं, या 5 जोड़े अगर घर मदरसे वाले को दे रखा है तो 5 ही जोड़े इसके भी हों? नहीं, इसके ऊपर वाजिब नहीं। और यहां पर अगर कमी कर जाती है तो ये जुल्म नहीं बल्कि ऐने इंसाफ है। हो सकता है इस मिसाल में आपको ज्यादा ना समझ में आए, दूसरी मिसाल दूंगा तो आपको बात एकदम क्लियर हो जाएगी। घर में बिरयानी पकी, एक 15 साल का बेटा है और एक 5 साल, क्या कहेंगे? एक ही पाव बिरयानी दोनों को दी जाए, बड़ा वाला अगर आधा केजी खा लेता है तो आधा केजी देना है कि नहीं देना है? जाहिर बात, तो उसके पेट के हिसाब से, उसकी जरूरत के हिसाब से, चाहे वो खाने की हो या उसके अपने हालात के हिसाब से, यही सेम बात आएगी कि एक बच्चा मदरसे में पढ़ता है, आप उसको खर्च देकर भेजते हैं, भाई 100 रुपए है बेटा, एहतियात से खर्च करो बेटे, घर की हालत को देखो, जो भी आप कहेंगे असल। हाँ, या कहते थे हमारे बाप दादा, अभी तो कहने वाली बात, जितने में हमने पढ़ के दिखा दिया है आप लोग उससे ज्यादा का समोसा खा जाते हैं, मैं जानता हूँ। तो और इस जमाने में सबकी वही बात थी, हाँ थोड़ा फर्क था। मैं मानता हूं कि हमारे जमाने में भी ऐसे लोग थे और मुझे कहने में कोई शर्म नहीं, यहाँ कोई समझ सकता है, शर्म की बात है, उसमें कोई समझ कोई बात दिमाग में आई किसी के लिए मुझे नहीं। मेरे अपने जमाने में भी ऐसे लोग थे कि जिसमें बहुत सारे बच्चे जितने में पढ़ गए उससे ज्यादा 1-1 साल में लोग खर्च कर गए, ऐसा नहीं था। बहुत सारे बच्चे हैं जिन्होंने जाना ही नहीं, कभी बाहर का खाना खाया, बाहर होटलबाजी की, और बहुत सारे लोगों का वही सेवा था, क्योंकि बहुत सारे लोगों के माँ बाप के यहाँ पैसे थे, दे पाते थे बेचारे, ये अलग बात, वो देते थे अपनी बेटी की आसानी के लिए, और बेटा यहाँ पर क्या करता था ये अल्लाह ज्यादा जानता है। तो और उसी भी हमारे यहाँ दीदी का कमजोर है बच्चों की तरबियत वगैरह से मुतालिक, हमारे सुलहा हमारे इल्म से जुड़े हुए लोग फेल नजर आते हैं, तो फिर आम लोगों के औकात और बसात क्या है अमूमी तौर पर, हालांकि आम लोग बहुत जबान फायक हो जाते हैं और मैं ग्राम पर, तो जो है उस वक्त ही शायद मदरसों का जुमला था किसी का शायद, या बाद में सुना, कभी नहीं जानता हूँ, कि माँ बाप कमाए जाते हैं, शौक से खाए जाते हैं। तो लेकिन फिर भी एक बच्चा दूर जा रहा है, उसको जो है आने जाने की किराए की जरूरत है, रिक्शे के लिए, टेम्पो के लिए, दूर है तो ट्रेन के लिए, मसलन वहाँ रहते हुए कहीं बीमार पड़ गया मान लीजिए, तो उसकी दवा के लिए मसलन आप एहतियात में कोई पैसा दे रहे हैं, ठीक है, उसमें कुछ और साइड से कभी कभार इधर उधर के बाहर की चीज़ें भी खा लेता है वो, एक दूसरी चीज़ें, और मैं यहाँ पर कहूँगा कभी कभार, याद रख मेरे भाई, अगर तो अपने बाप अपनी माँ और उनके पसीने के साथ खिलवाड़ करेगा, तेरा बेटा उसका डबल खिलवाड़ करेगा, याद रख ले। जी हाँ, कि किस तरह से कमाई आती है, खासतौर से उन घरों में जिनमें अल्लाह ताला ने फरावानी दे रखी, कोई मसला नहीं, लेकिन उन घरों में जिनमें परेशानी है या माली फरहमी की वो जो है का वो अंदाज नहीं है, वो मकदार नहीं, याद रखना, अगर माँ बाप के साथ ये जो है ना, ये शैतान का जुमला, माँ बाप कमाए जाते हैं, हम शौक से खाए जाते हैं, ये शैतान है जो उसमें इससे के अशार बनाते हैं और तलबा तक डाल देते हैं। जी हाँ जी,
जाहिर सी बात है यहाँ पर इंसाफ यही है कि जो बाहर जा रहा है उसके खर्च वगैरह की जरूरत के हिसाब से उसे दिया जाए, और जो घर पे है उसके लिए जो है। अब ऐसा भी हो सकता है फर्ज करिए एक बच्चे की तबीयत खराब हो गई, ज्यादा कोई बड़ी परेशानी हो गई जिसके नाते बहुत ज्यादा पैसा लग रहा है, तो दूसरा भाई नहीं कह सकता कि आपने इसके दवा में इतना लगाया था, यहाँ लगाया था क्योंकि मेरे ऊपर वो चीज है वाजिब थी और इंसाफ का तकाजा ये था कि तुम्हारे साथ 1 लाख खर्च हुई, उसके साथ 10 लाख खर्च हुई क्योंकि वो बीमार था, कोई अरे नहीं। तो किन जगहों पर ये चीज लागू होगी, लेकिन आपके सारे बच्चे ठीक ठाक है, आपका एक बच्चा लखनऊ में पढ़ता है, दिल्ली में पढ़ता है, खासतौर से बड़े हो चुके हैं या बड़े हैं, उनमें बहुत ज्यादा उम्र का तफावत नहीं है, लोगों के खर्च भी लगभग एक जैसे हैं। अब आपने उठाया और ये जगह की बिजनेस किसी एक के नाम कर दिया, बैंक और हराम है, तो जहन्नम के रास्ते पर न सिर्फ चल पड़ा है तू बल्कि जहन्नम के कोने में कूद भी गया है, लिहाजा अपने आप को बचा लिया। सही, मेरा ख्याल में इतना काफी है। तो या तो जैसा हदिया कर या कोई और तरीका हो जो भी अपनी जायदाद में और दूसरी जगहों पर, ताकि लोगों के हक मुतासिर ना हो पाए। और अगर हदीये की चीज है, कोई ऐसी चीज जो हदीये के तौर पर दे रहा है, तो चाहे घड़ी है चाहे जो भी है, और उस उम्र में जब जरूरत की बात नहीं आएगी, सिर्फ हदिया होगा या जरूरत की बात नहीं। मेरा एक बच्चा 3 महीने का, और मेरा एक बच्चा जो है 8-9 साल का, उसे घड़ी की जरूरत पड़ती है सुबह जागने के लिए, अपनी घंटी का टाइम देखने के लिए। मतलब मैं बाहर हूँ, उसके उस्ताद कब उससे जो उसका सबक सुनेंगे, मराया सुनेंगे, कब उसकी घंटी शुरू होगी खत्म होगी, हाँ इस चीज़ की जानने के लिए जरूरत है। मैंने उसको घड़ी की, छोटा बात नहीं कर सकता कि आप उनको मेरे बड़े होने से पहले आप 2 घड़ियाँ पहना चुके, लिहाजा हिसाब देखिए ना ऐसी कोई चीज़। उम्मीद करता हूँ कि आप पर कुछ बातें वाजे हो गई होंगी। यहाँ इस हदीस की सनद में शाहबी है जिनका नाम, हाँ कहीं देखे बगैर आमिर बिन शुराहबील, आमिर बिन आमिर बिन शुराहबील या शुराही शुराहबील शुराहबील आमिर बिन, हाँ शुराहबील से अब्दुल अलीम जी जी, दोबारा देख के आके बताइएगा कि शुराहबील है शुराही, ठीक है। अश्शाबी मशहूर जो है फकीह इमाम मुहद्दिस, बहुत ही आला दर्जे के आदमी है, और बाकी जो है जो भी रावी है उनका नाम मजकूर है। तो यह हदीस दलालत करती है इस बात पर कि बच्चों के अंदर इंसाफ जरूरी है, अदल जरूरी है, और यही सही बात जान लीजिए कि इस्लाम में मुसावात बिल्कुल नहीं है। अदल मुसावात का मतलब बराबर करना, इस्लाम ने बराबर कभी नहीं किया, सिवाय उस जगह पर जहां पर बराबर करना ही इंसाफ, ना बराबर ही इंसाफ नहीं। इस्लाम ने मर्द को ज्यादा फजीलत दी औरत पर, यहाँ बराबरी नहीं, मर्द को ज्यादा हक दिया औरत के मुकाबले में, बहुत सारी जगहों पर जायदाद में बराबरी नहीं, 2 औरतों की गवाही 1 मर्द के बराबर बराबरी नहीं। बड़े बेटे को आप 5,000 खर्च देते हैं, दूसरे बेटे को 1,000 देते हैं, बराबरी नहीं है, मगर इंसाफ है, बहुत सारी हो। तो इस्लाम में मुसावात मुझे सबसे बड़ी अजीब बात समझ आती है, खास कर बड़ा है, इस्लाम में मुसावात बिल्कुल नहीं है, सिवाय कुछ जगहों पर जहाँ इंसाफ ही तकाजा, जहाँ पर मुसावात ही इंसाफ हो, सही मतलब इंसाफ सब जगहों को शामिल है, कहीं पर मुसावात इंसाफ होता है और कहीं पर फर्क करना इंसाफ होता है। जैसे कि मैंने अभी बच्चों की मिसालों में कई जगह पर यह बात जिक्र की, इसकी मिसाल तलबा में होगी। आपके सनाबिल में इस वक्त एक क्लास है जिसके अंदर अगर मुझे अखलाकी नंबर देने का मामला अगर आए, तो मैं उसमें से सिर्फ यानी सबसे आला नंबर एक ऐसे शख्स को दूंगा जो पढ़ने में उतना अच्छा नहीं था। एक क्लास की बात कर रहा हूँ, आपकी क्लास की, अगर मुझे पूरा नंबर देना हुआ तो मैं सिर्फ उसको दूंगा, या कम से कम उसे किसी ना किसी तरह आला रखूँ, जबकि वो चूंकि मैंने उसके अखलाक को तालीम, हालांकि ऑनलाइन है, इसके बावजूद भी मैंने बहुत अच्छी तरह महसूस किया, और दूसरे लोगों के यहाँ वो चीज़ महसूस नहीं की है, नहीं महसूस की बात नहीं बल्कि वो आज अंदर
इंसाफ कैसे, मुसावात कैसे कर सकता हूँ कि आपको वही नंबर दो जो उनको, हालांकि मैं अपने आप को अखलाक के नंबर से दूर रखना चाहता हूँ। तो मैंने लोगों से जो है इदारे में कहा भी कि भाई आप लोग सब चीज़ें रखिए, मेरे पास मत रखिए, और इसके तरीके की तब्दीली के लिए जो है मैंने बहुत ज़्यादा कोशिश की है। तो उम्मीद करता हूँ कि आने वाले अय्याम में हो सकता है हम कामयाब हो जाए, लेकिन एक कोशिश नहीं कई लोगों ने, ताकि इंसाफ बाकी रह सके। बहरहाल ये यहाँ ये मौजूद गुफ्तगू यहाँ नहीं हो सकता। 5 नंबर में से मैं अगर आपके 100 नंबर में से अगर मैं आपके 3 नंबर काटना चाहता हूँ, मतलब कि इस तालिब इल्म ने मसलन, या मैं आपको 93 नंबर देकर 7 नंबर काटना चाहता हूँ कि आपने कुछ चीज़ें की, कहीं पर आपको काम दिया गया, आप पीछे रहे कोई एक चीज़, लेकिन जब मैं आपके 5 नंबर में से एक काटूंगा तो 100 में से 7 नंबर काटने के बराबर नहीं होगा, बल्कि 100 में से 25 नंबर काटने हो जाएंगे 5 में। तो मैंने इसकी कोशिश हम लोग कर रहे हैं, मैं और आपके फाजिल हमीद, मेरे फाजिल दोस्त डॉक्टर तरीका जो है हमारे सना के यहाँ अखलाक नंबर का बदल जाए, लेकिन देखिए वो लोग कामयाब होते हैं। खैर, मकसूद ये है कि इंसाफ एक अलग चीज़ है और बराबरी अलग चीज़ है, कहीं पर बराबरी इंसाफ हो सकती है। जी हाँ, आपको बराबर समझाना, समझाने की कोशिश करना, सारे हकूक देना जो भी है, चाहे थोड़ी या ज़्यादा, जो भी अल्लाह तौफीक देता है, इसमें अगर फ़र्क कर रहा है उस्ताद और किसी को करीब करके चाहता है ज़्यादा समझ जाए, तो बहरहाल ये तो जानना वाला रास्ता है। जो भी करे, चाहे तारीफ करे, चाहे उस्ताद करे, दुनिया करे। दूसरी रिवायत जो है, जो कि हम बतौर लफ्ज के छोड़ेंगे लेकिन माने को समझने के लिए ले लेते हैं, इसमें कहते हैं कि इसमें रिवायत है हमैद बिन अब्दुल रहमान और मोहम्मद बिन नुमान बिन बशीर, ये दोनों रिवायत करते हैं नुमान बिन बशीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से, कि उनके अबू ने उनको एक गुलाम हदीम दी। अब यहाँ क्या पता गुलाम था हदीम, किसी जगह हो सकता है हदीका या बाघ का जिक्र हो। ठीक है, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और नबी सल्लम को गवाह बनाना चाह रहे थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, क्या तुमने अपने बच्चों को सबको ऐसे ही दिया है? तो कहा नहीं। तो कहा फरदुद हो तो उसको तुम वापस ले लो, वापस मैंने एक बच्चे को अपने 50,000 दिया मसलन हदीये के तौर पर, और जब मामला कादी के पास गया तो उसने कहा सबको 50,000 दे सकते हो? मैंने कहा मेरे पास सही नहीं, क्या हुक्म होगा कि जिसको दिया है उससे वापस हो जाओ, और हदीये के अंदर ये वापसी जायज होगी बल्कि वाजिब होगी, और इसमें कोई गुनाह नहीं होगा। इसी मायने की ताइद के लिए अगले बाब की पहली हदीस, जो माना मैंने कहा है आदमी का अपने बाप के हदीये में या बाप का अपने बेटे को दिए गए हदीये में वापसी, यह हदीस है अन ताऊस बिन अब्बास इब्न अमर, ताऊस रहमतुल्लाह अलैह, अब्दुल्लाह इब्न अब्बास और अब्दुल्लाह इब्न उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हुम वअर्दाहुम अजमईन से रवायत करते हैं, फरमाते हैं वो मरफू नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद उसमें वापसी जायज नहीं, ला यहिल्लू हलाल नहीं है किसी आदमी के लिए कि वो हदिया दे दे फिर उसमें वापस हो, सिवाय इल्लल वालिद फीमा युती, सिवा वालिद के जो अपने बच्चे को दे दे। तो अगर आप बच्चे को दिए गए जरूरी जो है हदी में नॉर्मल आम तौर से वापसी का दिन मौजूद है, तो जहाँ पर वो दिया गया हदिया जुल्म पर मबनी हो, गलत पर मबनी हो, हराम पर मबनी हो, हुकूक लिबाद पर मबनी हो, जाहिर सी बात है वहाँ पर ना सिर्फ ये कि वापस होना जायज़ होगा बल्कि वापस होना वाजिब होगा, क्योंकि अल्लाह की मासीत करने जा रहा है या कर चुका है, मासीत को शुरू कर चुका है, लिहाजा उसकी तनफीज नहीं करेगा ताकि उसका गुनाह मुकम्मल तौर से ना आए और तौबा करेगा अल्लाह रब्बुल आलमीन से। तो जो है ये हदीस वादे अंदाज में इस बात पर दलालत करती है कि हाँ हदीये में वापसी जायज
नहीं है शायद नहीं है मजकूर हालत के इसमें जो हकी हदीस मजकूर है कि बाप अपने बेटे को दिया जाए। अगला बाब है बाबुल उमरा उमरा जी। यहाँ पर रिवायत है अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु की, कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला उमरा, उमरा इस्लाम में नहीं है, यानी ये करना दुरुस्त नहीं है। उमरा का मतलब आप किसी से कहें मसलन ये फला सामान, ये घर, ये मेरा बाइक, मेरी बाइक, ये कोई मेरी कार या कोई और चीज तुम्हारे लिए है जब तक तुम्हारी उम्र तक, जाहिर बात है जो चीज देगा उसी घर रहने के लिए होगी, सवारी है तो सवार होने के लिए होगी। हाँ तो इसकी मिसाल नीचे लिखी, इसकी तारीफ लिखी नीचे लिखी हुई है, आमर तुक दार, मैंने तुम्हें घर में आबाद किया। इसी लफ्ज से तुम भी आमतौर से घर वाली चीजों की आती वहीं से कमरा लिया है, उसके बाद आप किसी भी चीज में उसको फिट कर सकते हैं, यानी तुम्हें तुम्हारे लिए तुम्हारी उम्र के वक्त तक तुम्हारी जिंदगी तक मैंने इसमें रहने की इजाजत दी। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहे ला हरम, ऐसा हदिया करने का तरीका जायज नहीं। और किया गया तो फमन मेरा शैन, जिसको हमरा के तौर पर अभी इस्तिलाह हो गई उमरा जानी, इसका तर्जमा यानी उमर के आखिरी उमर तक के लिए कोई चीज हदिया के तौर पर दिया गया फगुआ लहू, तो उसी की हो जाएगी। देने वाले ने कहा क्या है मरने तक, यानी मर गया तो गोया की ये बात मेरी या मेरे बच्चों की हो जाएगी, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ऐसा नहीं हो सकता, अगर ऐसा बोल दिया तो बात खत्म, जिसको दिया गया उसी की वो चीज हो जाएगी। ना मशायर इस माने की इसी रिवायत जो दूसरी रिवायत है इसको देखिए शायद से और थोड़ी वजाहत हो जाए, और इसमें लैथ बिन सायद अल मिस्री अल इमाम बिल फकी और इब्न शहाब ज़ुहरी रहमहुल्लाह, इनके बारे में तो आपको बहुत अच्छी तरह मालूम है, मोहम्मद बिन मुस्लिम बिन अहमदुल्लाह इब्न अब्दुल्लाह बिन शहाब ज़ुहरी अल इमाम अल मुहदिस अल फकी अबू सुलेमान इब्न अब्दुल रहमान इब्न औफ रहमतुल्लाह अलैह, और ये फुकाहे सबा जो मदीना के साथ फकीहों में से हैं। अन जाबिर जाबिर बिन अब्दुल्लाह रजी अल्लाह तआला जाबिर बिन अब्दुल्लाह बिन हराम रजी अल्लाह तआला अन्हुमा वअअज़हुमा अहद अस्सबअ अल-मुकरीम मिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने फरमाते हुए सुना, मन अअमर रजुलन उमरा लहू वलिअक़बी, जिसने किसी आदमी को उसकी उम्र तक के लिए और उसके वारिसिन के लिए कोई हदिया दिया, فقد قطع قوله حقه فيها, यानी कोई हदिया दिया कि तुम्हारी मौत तक और तुम्हारी मौत के बाद तुम्हारे बच्चों के लिए चीज में दे रहा हूं हदिया, ठीक है, तो ये बात कहकर कि उसने उसकी इस बात ने उस चीज के अंदर उमरा चूंकि मोनस है तो फिया में आजमीर लौट रही है उमरा की तरफ, قوله حقه فيا, उसके उस कौल ने उसकी बात ने उस चीज के अंदर अपने हक को खत्म कर लिया है, काट दिया है, فهي لمن عمر وليقي به, ये चीज उस शख्स के लिए हो जाएगी या उसके वरसा के लिए जिसके लिए ये चीज बोली गई है अधिक तौर पर दी गई है। तो यहां से बात वाजे हो गई कि इस तरह का दिया गया हदिया, इस तरह का लफ्ज इस्तेमाल किया गया शरीयत में इसका हुक्म ऐसी ही क्यों है, अल्लाह ये अल्लाह का दीन है और इसने ऐसा चाहा है, क्या तो भाई आप ऐसा हदिया करेंगे, दे दिया बात सब, लेकिन हदिया भी दे रहे हैं एहसान भी ले रहे हैं, आप लोग कुदरत तक दे रहे हैं तो हदिया नहीं, आप उसको कर्ज कहिए कर्ज दे रहे हैं, ठीक है। तो एक चीज इसी के मुका इसी की जो है करीब में एक चीज है रुकबा जो अगले बाब में है, और यहाँ पर अब्दुल्लाह इब्न उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा अहद सबअ अल-मुकरीन की रिवायत है, कहते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला रुकबा, इस्लाम में रुकबा
कोई रुकवा नाम की चीज नहीं। ये जैसी ही कह रहा है जिस मानी में उस मानी में तनकीद नहीं होगी, लिहाजा कोई चीज नहीं इस्लाम में। आपने उम्र कहकर दिया तो उसी की हो जाएगी, लिहाजा उम्र तक रही नहीं गई उसी। तो ला उम्रा ला रुकवा, यानी उम्र के उम्र तक मुकैद करके दिया गया हदीस इस्लाम में जायज नहीं है या नहीं। इसलिए ला रुकवा मौत के इंतजार पर, मौत के इंतजार पर मुनहसिर किया गया हदीस इस्लाम में नहीं। फमन उल्किबा शैअन, तो जिसको रुकबा के तौर पर मौत के इंतजार के तौर पर कोई हदिया दिया गया, फहुवा लहू हयातहू व ममातहू, तो उसके लिए उसके उसके लिए होगा, उसके लिए जिंदगी में भी और मरने के बाद। तो मरने के बाद उसका कैसे होगा, यानी इसकी औलाद। तो रुकबा किसे कहते हैं, नीचे देखिए आपके हाशिए में सूरतुहा, इसकी शक्ल क्या है कि कोई शख्स कहे कि मैं ये घर तुम्हारे लिए करता हूं रहने के। फइन मुत कबलक, अगर मैं पहले मर गया तुमसे तो तुम्हारा घर तुम्हारा है, और अगर तुम मर गए तो मेरे पास लौट आएगा घर। इस्लाम कहता है कि ऐसा हदीया इस्लाम में नहीं, जिसके लिए बात कही गई उसी को। तो एक में उम्र तक और उम्र के बाद वारिसिन तक के लिए कर दिया गया, और यहाँ पर रुकबा, तो रुकबा माने क्या होता है, इंतजार का माना। तो यानी गोया कि जो है दोनों ही एक दूसरे की मौत का इंतजार कर रहे हैं, कौन मरेगा और वो चीज़ हाँ मेरी हो जाएगी। तो ये चीज़ भी इस्लाम में दुरुस्त नहीं है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे दीन को दुरुस्त नहीं करार दिया है। उसकी शक्ल क्या हो जाएगी कि अगर किसी ने ऐसा बोला तो बोलने वाले का हक उससे ख़त्म हो जाएगा, और जिसके लिए कहा है उसके लिए चीज़ हमेशा हमेशा के लिए हो जाएगी। इस हदीस की सनद में अब्दुर्रज़ाक इब्न हम्माम सनआनी अल-यमानी साहिबुल मुसन्नफ, मुसन्नफ इब्न अब्दुर्रज़ाक इब्न जुरैद अब्दुल मलिक इब्न अब्दुल अज़ीज़ इब्न जुरैद रहमहुल्लाह सिक़तन, और थोड़ी सी तदलीस सीन किया। अता इब्न अबी रबाह रहमहुल्लाह तबीउन मारूफ कान हबीब नबी साबित नहन इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हु। अगले बाब की सिर्फ हम पहली हदीस लेंगे क्योंकि ये माना हमारे ऊपर गुजर चुका है। बाब रुजू फिल हिबति, हिबा के अंदर वापस होना, ठीक है। इसके अंदर क्या रिवायत है, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन मसल लज़ी यऊदु फी अतियतिही, उस शख्स की मिसाल जो हदिया दे करके अपने हदिये को वापस करने की वापस लेता है, उस कुत्ते की मिसाल जैसी है जो कि खाना खाता है और जब पेट भर जाता है तो कय कर देता है, और कय कर देने के बाद से फिर वापस अपने कय को खा लेता है। इतनी कबीह मिसाल, घिन वाली मिसाल शरीयत में शायद ही कम, शायद ही हो, अजीब मिसाल। और हकीकत में कुत्ता ऐसा करता है, ताज्जुब है। और इस जानवर के जिसको गोदों और में और जो है घरों तक पहुंचाया, उसके बाद जो है क्या नाम है रूम तक पहुंचाया, बेड तक पहुंचाया, गोद तक पहुंचा दिया, शर्मगाह तक पहुंचा दिया लोगों ने, ये जानवर इतना गंदा है कि इससे आप घिन खाएं इसकी चीजों से, न इसका जरासीम मारने से मरता है और ना, और इसके अंदर जो है इसकी एक बुरी आदत यह कि कह करके वापस अपनी कई खा लेता है, यानी इंसान के लिए कितनी कभी बात, अगर आदमी सुन ले तो कह कर जाए ये बात सुनकर कि कई को वापस खा ले, कितनी कभी चीज। तो हदीये को वापस लेना ऐसी, इस बारे में और कई रवायतें हैं आगे, और सारी रवायतों का मतलब हुई और ये चीज वाज़े है दीन में शरीयत में, और ऐसा करना जायज नहीं है। या तो आप फदिया देने से पहले सोचे उसको ना ले, रिवायतें सही है, इस बात बदल करती है
वापसी यहां तक इस बाब से हम फारिग हो गए। इसके बाद हम जो है इंशाल्लाह अगली घंटी में किताब सदकात पढ़ेंगे। किताब सदकात पहले से आप ढूंढ लीजिए, इसके दो तीन हदीसों के बाद ही किताब सदकात शुरू हो रहा है। ऐसा मिला जी सर।